पंजाब के फ्लड्स एक नेचुरल डिजास्टर नहीं, ये एक साइंस का वार्निंग सिग्नल है। पंजाब की जियोग्राफी देखें तो एल्यूवियल सॉइल, रिवर्स लाइक सतलुज और ब्यास एंड इरिगेशन सिस्टम ने इस स्टेट को फूड बाउल ऑफ इंडिया बनाया। लेकिन अब बाढ़ बढ़ रही है क्योंकि क्लाइमेट चेंज ने रेनफॉल पैटर्न और मॉनसून साइकिल्स को डिस्टर्ब कर दिया है। ज्यादा इंटेंस रेन्स, ज्यादा फ्लडिंग और रिजल्ट पैडी और कॉटन क्रॉप्स वॉश आउट, वीट प्रोडक्शन खतरे में है। साइंस कहता है एक्सेसिव फ्लडिंग से सॉइल का न्यूट्रिएंट बैलेंस बिगड़ता है, सैलिनिटी बढ़ जाती है और लॉन्ग टर्म में फर्टिलिटी गिरती है। और इकोनॉमिकली देखें तो पंजाब इंडिया को 35% राइस और 25% वीट प्रोवाइड करता है। मतलब एक फ्लड का इम्पैक्ट सिर्फ पंजाब तक लिमिटेड नहीं बल्कि पूरे देश की फूड सिक्योरिटी और इन्फ्लेशन पर डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है। पंजाब का फ्लड एक रीजनल ट्रेजेडी नहीं, ये क्लाइमेट चेंज का लाइव केस स्टडी है जो हम सबको अफेक्ट करेगा। फॉलो एमिनेंट क्लासेस फॉर मोर सच वैल्यू एडिंग कंटेंट।